हेलो गाइस, मैं आनंद प्रजापति गोरखपुर से। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि 10 टन का रोला कैसे चलाया जाता है, कैसे उसकी इंजन ऑयल या कोई पार्ट पुर्जा ख़राब होता है तो उसको जानते हैं। आइए बताता हूँ। ये देखिए इंजन ऑयल गेज है। ये देखिए इतना इंजन ऑयल कम है। ये जो मार्का दिखाई दे रहा है यहाँ पे, देखिए एच करके मार्का दिखाई दे रहा है। ये देखिए एच करके मार्का दिखाई दे रहा है। उसके नीचे कट है, कट तक मोबिल होनी चाहिए इंजन ऑयल का। फिर देखिए कि यहाँ सील लगा हुआ है, रबड़ का सील है भाई। अगर जो सील आपकी ख़राब हो जाती है तो जब इंजन चलता है, गाड़ी चलाते हैं आप, तो इधर से भी इंजन ऑयल थोड़ा बहुत निकलता रहता है। ये आप इसको रबड़ सील जो लगा है इसको आप टाइम से चेंज करें। इसी से इसका इंजन ऑयल नापा जाता है। देखिए यहीं पे लगता है, मैं लगा दिया इसको। यहीं से इंजन ऑयल नापा जाता है। ये डीजल फिल्टर है। ये बताता है आपको इंजन ऑयल प्रेशर वाला फिल्टर है। ये इंजन ऑयल प्रेशर बताता है, मोबिल का फिल्टर है इंजन का। आइए और सब मैं आपको बताता हूँ। ये जो देख रहे हैं नीचे ना, ये जो है सर्विस करने के लिए होता है। जब गाड़ियों की सर्विस किया जाता है तो इसको ड्रेन प्लग बोला जाता है, खोला जाता है। इससे इंजन ऑयल का मोबिल, इंजन ऑयल जो ख़राब हो जाता है वो गिराया जाता है। मोबिल उसको जिसको बोलते हैं मोबिल, यहीं से गिराया जाता है। आइए और दिखाता हूँ मैं आप लोगों को। देखिए दोस्तों, इसका क्राउन से भी, क्राउन इसको बोलते हैं। ये सामने जो है इसको क्राउन बोलते हैं। इधर देखिए दोनों तरफ ब्रेक एडजस्टिंग लगा हुआ है। ये जो नट लगा है ना, ये सामने नट जो लगा है इसको ब्रेक एडजस्टिंग बोलते हैं। दोनों तरफ है देखिए। और इसको बोलते हैं जो भाई 3 ठे बोल्ट लगा है, देख रहे हैं आप सामने 3 ठे बोल्ट लगा है। इसको रिकाब बोल्ट बोलते हैं। ये रिकाब बोल्ट बोलते हैं इसको। आप पीछे देखिए उधर हब लगा है जिस पर रिम बांधा जाता है। यहाँ से देखिए ये माउंटिंग लगा हुआ है इंजन का। इसमें भी माउंटिंग लगा है, साइलेंसर है गाड़ी का। ये साइलेंसर है जो सामने दिखाई दे रहा है, ये साइलेंसर है। इस पर भी 4 माउंटिंग लगा रहता है। देखिए इधर भी माउंटिंग लगा है और इसको उस तरफ भी माउंटिंग लगा है। और यहाँ से इसको, यहाँ से भी ये जो सामने आपको दिखाई दे रहा है, ये जो सामने बड़ा सा नट दिखाई दे रहा है, यहाँ से भी इंजन ऑयल निकालते हैं सर्विस के लिए। तो यहाँ से भी निकाल देते हैं। अगर जो वहाँ से निकालते हैं, अभी जो मैं पहले आपको बताया वहाँ से निकालते हैं तो पूरे ढंग से इसका इंजन ऑयल नहीं निकालता है। तो इसके लिए मैं यहाँ से खोला जाता है इसको, तब इसकी इंजन ऑयल निकलता है। दोस्तों ये बहुत कमाल की चीज़ है। अगर जो आप सीख लेंगे तो महीने में 24-25 हज़ार रुपये कमा सकते हैं। अगर जो आप बेरोज़गार बैठे हुए हैं तो काम मिल जाएगा आपको। 2 से 10 बार वीडियो देख लें, 2-4 बार वीडियो अगर जो देख लेते हैं मेरा, तो आपको 100% है कि आप कहीं भी जॉब के लिए जाएंगे तो आपको जॉब मिल जाएगा। इसको चेसिस बोलते हैं। देखिए चेसिस लगा है और उसके लगा है वो चलने वाला क्राउन का सॉपट जो बोलते हैं। इसमें सॉपट नहीं, हाइड्रोलिक सिस्टम है, ये चलता है इससे। ये देखिए क्राउन सर्विस के लिए इस बोल्ट को खोलना पड़ता है।
ये बोल्ट को खोलना पड़ता है क्राउन सर्विस के लिए। और अंदर कोई फॉल्ट होती है तो यहाँ देखिए इसको खोलना पड़ता है जब ये रिपेयरिंग होता है। यहाँ से लॉक दिया है, लॉक को खोलना पड़ता है, ओपनिंग हो जाता है, इसको खोला जाता है। चलिए दोस्तों, अभी तक मेरे वीडियो को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो वीडियो बनाऊँ मैं तो जल्द से जल्द आपके पास पहुँचे। जय हिंद, जय भारत।